ये पानी का पाइप पड़ा हुआ है बाथरूम वाला। यहाँ से पानी जाएगा। ये देखिए फिटिंग पहले से हुआ है। ये गीजर का पॉइंट है और एक स्प्रे का है, एक पिस्टन का है, एक टोटी का है, ये ऊपर वाला टावर का है। यहाँ पे ऊपर कमोड के लिए पाइप हम डालने जा रहे हैं। सफैया हो रहा है, अभी कमोड का पाइप हम डालेंगे। आज काम शुरुआत किए हैं और उधर अभी बाथरूम चालू करना है। पहले इधर का कमोड वाला पाइप डाल दें।